आखिर कैसे 20 रुपए का थर्मामीटर करोड़ों के प्लान को बर्बाद कर सकता है। एक ऐसा देश जिसमें प्रत्येक नागरिक को आर्मी ज्वाइन करनी पड़ती है, और तो और एक ऐसा व्यक्ति जिसने 1,97,000 किलो वजनी ट्रेन को खींचकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको ऐसे फैक्ट बताएंगे जिसको ना ही कहीं सुने होंगे और ना ही किसी किताब में पढ़े होंगे। हमेशा की तरह आपको कुछ गजब की जानकारी देंगे। बस मेरे साथ बने रहना इस वीडियो के एंड तक। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि हर एक वीडियो की मेरी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये आदमी जिसका नाम मार्टिन लोरेलो है, जिसे आप उल्लू भी बोल सकते हो। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इसकी हरकतें ही उल्लू जैसी हैं, क्योंकि ये अपने सिर को 180 डिग्री तक घुमाने की क्षमता रखता है, बिल्कुल उल्लू की तरह। नेक्स्ट, इजराइल एक ऐसा देश है जिसमें प्रत्येक नागरिक को सैनिक में जाना पड़ता है, क्योंकि इस देश के कानून के मुताबिक हर एक व्यक्ति को 5 साल तक आर्मी ज्वाइन करनी पड़ती है। नेक्स्ट, ये है इवान शौकीन, जिन्होंने 1,97,000 किलो वजनी को ट्रेन को खींचकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। रूस में रहने वाले ये शख्स पिछले 1 साल से ट्रेन खींचने की तैयारी कर रहे थे। वैसे इस फैक्ट से हमें एक बहुत अच्छी सीख मिलती है, अगर किसी काम को करने में दिल में आग हो तो नामुमकिन भी मुमकिन हो जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, आपके मन में ये प्रश्न जरूर होगा कि आखिर 20 रुपए का थर्मामीटर करोड़ों के प्लान को कैसे बर्बाद कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल सत्य है, क्योंकि थर्मामीटर के अंदर मरकरी मौजूद होता है, जो कि एल्यूमिनियम का सबसे बड़ा दुश्मन होता है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पारा की एक बूंद कई टन वजन वाले एल्यूमिनियम को खत्म करने की क्षमता रखता है। और फिर ये प्लेन क्या चीज है। नेक्स्ट, चीन में जब किसी सैनिक को ट्रेनिंग दी जाती है तो उनके कॉलर में एक पिन को लगा दिया जाता है, ताकि वो अपनी गर्दन को बिल्कुल सीधा रख सके। वैसे ये नियम अपने इंडिया में लागू हो जाए तो कैसा रहेगा, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। नेक्स्ट, वैसे फ्रांस में ऐसे कई कानून है जिन्हें हम यहाँ पर नहीं बता सकते, लेकिन फ्रांस में लड़कियाँ किसी लड़के को छेड़ती है या फिर किसी प्रकार का दुर्व्यवहार करती है, और तो और अगर सीटी भी बजा दें तो उनको 750 यूरो का यानी कि 60,000 रुपए का जुर्माना देना पड़ता है। नेक्स्ट, एंजल ऑफ डेथ। मुझे पता है ये मूर्ति देखने पर थोड़ी अजीब लग रही होगी। दरअसल ये मूर्ति किसी और से नहीं बल्कि चाकुओं से बनी है। जी हाँ दोस्तों, वो भी उन चाकुओं से जिनका उपयोग खून करने में किया जाता है, और तो और इसमें वो भी चाकू शामिल हैं पूरे यूरोप के लोगों को नुकसान किया जाता था। नेक्स्ट, क्या आपको पता है पूरी दुनिया में लगभग 250 मरे हुए लोगों को बर्फ में रखा गया है, जो कि भविष्य की तकनीक से वापस जीवित होने की राह देख रही है। तो दोस्तों, ये थे टॉप अमेजिंग फैक्ट। आशा करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।